वालेकुम दोस्तों, आज की वीडियो हमारी बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि नाक की साख्त मुख्तलिफ़ किस्म की चीज़ों के बारे में मैं आपको बताऊँगा कि नाक की साख्त यूँ भी हो सकता है, यूँ भी हो सकता है, यूँ भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है नाक। तो मैं आपको बताऊँगा हर एक नाक के बारे में कुछ मखसूस चीज़ें बताने जा रहा हूँ मैं आपको, और हैरान कौन चीज़ें भी बताऊँगा। इससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक उर्दू न्यूज़ टीवी को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन ऑन कीजिए, जो भी नई वीडियो उसको तक नोटिफिकेशन आपको मिलेगी उसकी। तो मैं आपको बता दूँ कि आपको ये जानकर हैरानी होगी कि नाक की साख से शख्सियत के बारे में काफ़ी हद तक इल्म हो जाता है। मुख्तलिफ तरह की नाकों इनकी शख्सियत व असर के बारे में बताते हैं। आगे को झुकी नाक, जो नाक होती है यूँ झुकी होती है, तो जो इस तरह से झुकी हुई हो, इस तरह की नाक वाले अफराद जो होते हैं ना, मुतहब्बिस होते और नई चीज़ों की जस्तजू में रहते हैं। यानी जो ऐसे अफराद होते हैं जिनकी नाक आगे से झुकी होती है, वो नई चीज़ों की जस्तजू में रहते हैं। तो दूसरी किस्म की मायूसी से दूर हर हाल में पुरुमीद रहते हैं, दूसरों की मदद में पेश होते हैं और हर मुश्किल का हल निकालना जानते हैं। बारीक और लंबी नाक जो होती है, यूँ लंबी नाक, बारीक और लंबी नाक, इसे यूनानी नाक इसलिए कहते हैं कि कदीम यूनान में बनाए गए मुजस्मों में इस तरह की नाक दिखाई जाती है। ये लोग तवज्जो से दूर भागते हैं और अपनी शख्सियत में असीर रहते हैं। बहुत अमल पसंद और वफादार होते हैं। इनके लिए खुलकर बात करना मुश्किल है। और जो चोंच यानी नाक की जिसकी चोंच बनी हो, जहाँ से चोंच बनी हो जिनकी, अपने अकायद का बेहतर तरीके से दिफा करते हैं और अपने मकासद हासिल करके दम लेते हैं। आर्च वाली नाक यानी आर्च जैसी नाक होती है, ये भी एक तोता नाक से मिलती जुलती नाक है, यानी कि बरीक यूँ करके फिर थोड़ी सी इधर से नीचे हो जाए, और ये तोते की नाक से मिलती जुलती होती है लेकिन आखिर में नोकीली होती है। इस नाक के हामिल लोग अपनी धुन के पक्के होते हैं और जो काम मिले उसे दिल जमाई से करते हैं। ये चीज़ों की अच्छी तरह से तंजीम करते हैं और जो ये इनकी ये फ़ायदे हैं। बटन नाक जो होती है ये बहुत मुख्तसर होती है और जल्द ख़त्म हो जाती है। इस तरह की नाक के हामिल अफराद अपने फ़ैसले में बहुत ज़्यादा संजीदा और सख्त होते हैं। इस वजह से कुछ लोग उन्हें पसंद नहीं करते। ये वक्त ज़ाया करने के बजाय अपने काम पर तवज्जो देकर अपना मकाम हासिल करना चाहते हैं। इसके अलावा छठे नंबर पर एक नाक होती है सीधी नाक, स्ट्रेट नाक वाले। स्ट्रेट नाक वाले कैसे होते हैं? स्ट्रेट नाक वाले जो होते हैं लोग, वो इस तरह से होते हैं कि जो इस तरह की जो नाक होती है एशियाई अफराद में काफ़ी मिलती है। इस नाक में चोंच सीधी और नथने थोड़े चौड़े होते हैं। चोंच सीधी, नथने थोड़े चौड़े होते हैं। ऐसे अफराद मजबूत किरदार के मालिक होते हैं, कोई भी काम करने के लिए जोश दिखाते हैं। अगर आप इनके जोश को चैलेंज करें या आजमाएं तो ये गुस्से में आ जाते हैं। कनकेव ये सातवें नंबर यानी मुकर नाक। ऐसे नाक वाले अफराद बहुत ज़्यादा खुले दिल के होते हैं, हर वक्त ज़रूरतमंदों की मदद करने के लिए पेश रहते हैं, काफ़ी हसास भी होते हैं, जिसकी वजह से बाज़ बात छोटी छोटी बातों से इनकी दिल आज़ारी हो जाती है। टेढ़ी नाक वाले ऐसे अफराद बहुत ज़्यादा मकबूल, हर दिल अजीज़ होते हैं। ये लोग बहुत अच्छे काम में, जिस काम में ये जत जाएं उसे मुकम्मल करके ही दम लेते हैं। ये है इनकी सबसे बड़ी खासियत। बात करने से ज़्यादा सुनना पसंद करते हैं, और जो इसकी एक अहम बात है, दूसरे लोग इनसे बात करके खुश होते हैं। और ये मुंसरल मिजाज होने की वजह से लोगों में जल्द मकबूल होते हैं। भाई नाक तो आपने देख ही ली होगी और बता भी चुका हूँ कि ये कैसी है, तो जान जाए मेरे बारे में भी। तो दोस्तों इसी तरह की और वीडियोज़ के लिए देखते रहिए उर्दू न्यूज़ टीवी। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफ़िज़।